आईसीयू का नाम सुनते ही लोगों के मन में डर बैठ जाता है कि कहीं हमारे पेशेंट को वेंटिलेटर पे ना डाल दें। कई लोगों को लगता है कि उनके मरीज को बेवजह ही वेंटिलेटर पर रखा गया है। तो आइए इस मिथ को आज खत्म करते हैं। तो वेंटिलेटर का यूज़ कभी भी पहला इलाज नहीं होता। इसे यूज़ किया जाता है जब मरीज ठीक से सांस नहीं ले पा रहा है, जिसके चलते बॉडी में ऑक्सीजन कम हो जाती है और कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा बढ़ जाती है। यह कई कारणों की वजह से हो सकता है, जिसमें कि रेस्पिरेटरी कॉजेज़ हो सकते हैं, ब्रेन के रिलेटेड कॉजेज़ हो सकते हैं, शरीर में सेप्सिस या इन्फेक्शन हो सकता है। इसके अलावा और भी कई कारण हो सकते हैं जिसकी वजह से मरीज़ ठीक से सांस नहीं ले पाता। तो डॉक्टर वेंटिलेटर को एज अ लाइफ सपोर्ट सिस्टम यूज़ करते हैं, ना कि लाइफ रिप्लेसमेंट सिस्टम। और इसका काम है फेफड़ों को समय और आराम देना, ताकि दवा और इलाज अपना असर दिखा सके। आईसीयू की टीम हर दिन पेशेंट्स के पैरामीटर्स को चेक करती है, जैसे कि ब्लड में ऑक्सीजन की मात्रा, सांस कितनी आ रही है, हर चीज़ को चेक किया जाता है। और जैसे ही पेशेंट की कंडीशन में सुधार आता है तो वीनिंग प्रोसेस स्टार्ट कर देते हैं, जिसका मतलब है कि पेशेंट को वेंटिलेटर से हटाने का प्रोसेस स्टार्ट कर दिया जाता है। और जैसे ही पेशेंट की सांसें नॉर्मलाइज हो जाती हैं, पेशेंट को एक्सटुबेट यानी वेंटिलेटर से हटा दिया जाता है। तो याद रखिए, किसी किसी को वेंटिलेटर पर रखना एक मजबूरी होती है, ना कि इसे किसी मुनाफे या डर दिखाने के लिए किया जाता है। तो हर डॉक्टर का लक्ष्य होता है पेशेंट को जिंदगी से जोड़ना, ना कि वेंटिलेटर से।